इट्स टोयोटा विट्स में प्रीमियो का इंजन डला हुआ है, लेकिन गाड़ी की ना पिक है ना फ्यूल एवरेज है। उसकी वजह यह है कि इसका जो साइलेंसर है, साइलेंसर इसमें 1000 सीसी 1KR का लगा हुआ है। गाड़ी फ्री फ्लो नहीं है। बैक वाला बॉक्स की बात करूं तो इसके लास्ट में जो पाइप है, जहां से बिल्कुल एग्जिट पाइप है, वहां पे तकरीबन 660 सीसी का पाइप लगाया हुआ है। साइलेंसर की बात करूं तो 1KR का लगा हुआ है, मतलब 1000 सीसी का। गाड़ी का फ्री फ्लो बिल्कुल है ही नहीं, गाड़ी 80 से ऊपर जा ही नहीं रही। फ्रंट पे कैटलिटिक कन्वर्टर की बात करूं तो ये इसमें 2 कैट लगे हुए हैं थोड़े थोड़े वक्फे पे। उसके फ़ौरन बाद इसमें रेजोनेटर लगा दिया है, वो भी टिक्की वाला, ताकि इंजन का जितना भी प्रेशर है वो ना निकले। और जहाँ पे इंजन की लाइफ 10 से 15 साल होनी है, वहाँ में वो 3 से 4 साल में फारग हो जाए। अब हम इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं एक्वा का ओरिजिनल 1500 सीसी का बैक वाला बॉक्स, जो इंशाल्लाह बिल्कुल फ्री फ्लो है। इसके फ्रंट पे हमने कैटलिटिक कन्वर्टर लगाया है, एक्वा का ओरिजिनल बोल्ट टू बोल्ट फिटिंग में है। उसके बाद इसका ऑक्सीजन सेंसर अपनी जेन्युइन जगह पे टाइट किया है, ताकि गाड़ी एवरेज भी दे। उसके बैक पे इसके रेजोनेटर ओरिजिनल एक्वा का लगाया है, जो कि बोल्ट टू बोल्ट विल्ड्स में आता है। पाइपिंग भी चेंज किया।